अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस घंटे के बटन को भी दबा दीजिए ताकि आपको मेरी नई नई वीडियोस मिलती रहें और ये बिल्कुल फ्री है। हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है मेरे चैनल कुक विथ हार्ट में। आज हम बना रहे हैं बहुत ही टेस्टी और एकदम डिलीशियस चिकन टिक्का। आज की इस वीडियो में हम बहुत ही इजी वे में चिकन टिक्का बनाएंगे, वो भी माइक्रोवेव ओवन में। तो ये 10 से 15 मिनट में बहुत ही टेस्टी चिकन टिक्का बनके तैयार हो जाएगा और इसका टेस्ट बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस रहता है। तो चलिए एकदम इजी वे में चिकन टिक्का बनाना स्टार्ट करते हैं। तो चिकन टिक्का बनाने के लिए यहाँ पर मैंने चिकन लिया है, ये 1 kg चिकन लिया है। यहाँ पर मैंने विद बोन चिकन लिया है, आप चाहें तो बोनलेस चिकन भी यूज़ कर सकती हैं। तो ये चिकन को मैंने बहुत अच्छे से वॉश करके यहाँ पर रखा है। इसी के साथ सोयाबीन ऑयल यूज़ करेंगे हम। 1 कप यहाँ पर मैंने दही लिया है, ये हैंग कर्ड है। दही का मैंने अच्छे से पानी निकाल के यहाँ यूज़ किया है। 1 बड़ा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट है ये। यहाँ पर मैंने 1 टीस्पून नमक लिया है, हाफ़ टीस्पून यहाँ पर मैंने हल्दी पाउडर लिया है, 1 टीस्पून धनिया पाउडर लिया है, हाफ़ टीस्पून यहाँ पर मैंने भुने हुए ज़ीरे का पाउडर लिया है, हाफ़ टीस्पून गरम मसाला पाउडर लिया है, 1 टीस्पून यहाँ पर मैंने रेड चिली पाउडर लिया है, 1 टीस्पून यहाँ पर हमने टिक्का मसाला लिया है और इसी के साथ हम 1 पिंच के करीब ऑरेंज रेड फूड कलर भी यूज़ करेंगे। तो चलिए एकदम ईजी वे में चिकन टिक्का बनाना स्टार्ट करते हैं। तो चिकन टिक्का बनाने के लिए सबसे पहले हम एक मिक्सिंग बाउल में सभी इंग्रेडिएंट को मिक्स कर लेते हैं। तो यहाँ पर हम डालेंगे सबसे पहले दही। दही का मैंने अच्छे से पानी इसमें निथाल लिया है। मैंने 1 कप दही लिया था, पानी निथालने के बाद ये करीब 1 कटोरी हो गया है। और अब हम इसके अंदर डालेंगे ये जिंजर गार्लिक पेस्ट यानी कि अदरक लहसुन का पेस्ट। यहाँ पर हम इसमें डालेंगे हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, ज़ीरा पाउडर, गरम मसाला पाउडर, रेड चिली पाउडर। इसी के साथ हम इसमें ये टिक्का मसाला डालेंगे और ये पिंच के करीब हम इसमें कलर भी ऐड कर देते हैं। अच्छे से हम सभी चीज़ों को मिक्स कर लेते हैं। अच्छे से हमने मैरिनेशन को मिक्स कर लिया है और आप देख सकती हैं इसमें बिल्कुल भी लम्स नहीं है। हमें इसकी ऐसी ही कंसिस्टेंसी चाहिए थी, ये बहुत ज़्यादा लिक्विडी नहीं होना चाहिए। तो अब हम इसके अंदर चिकन ऐड कर देते हैं और यहाँ पर मैंने चिकन को ऑलरेडी अच्छे से वॉश कर लिया है। और यहाँ पर हम इसके अंदर सोयाबीन ऑयल भी डालेंगे। तो करीब 1 टेबलस्पून हम इसमें सोयाबीन ऑयल डालेंगे। सोयाबीन ऑयल से जो हमारा टिक्का है ये बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और जूसी बनेगा। अच्छे से हमने चिकन को मिक्स कर दिया है। तो अब हम इसे कवर कर देते हैं और ये चिकन को हम करीब 2 घंटे तक मैरिनेट होने देंगे। 2 घंटे हो चुके हैं और हमारे चिकन को चेक कर लेते हैं। देखिए बहुत अच्छे से मैरिनेट हो चुका है और इसका बिल्कुल भी पानी रिलीज़ नहीं हुआ है क्योंकि हमने इसमें नमक ऐड नहीं किया था। तो अब हम इसके अंदर नमक ऐड कर देते हैं। यहाँ पर मैं 1 टीस्पून के करीब इसमें नमक ऐड कर रही हूँ और नमक की क्वांटिटी आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकती हैं। और यहाँ पर हम इसके अंदर 1 टीस्पून कसूरी मेथी भी डालेंगे। तो कसूरी मेथी को हमें क्रश करके डालना है, इससे इसका टेस्ट ज़्यादा अच्छा आता है। अच्छे से हम इसे मिक्स कर देते हैं और आप देख सकती हैं बहुत ज़्यादा ये लिक्विड नहीं है चिकन। अगर हम पहले नमक ऐड कर देते तो ये जो चिकन है इससे पूरा पानी निकल जाता और ये चिकन हमारा बहुत ही ज़्यादा लिक्विड हो जाता। चिकन टिक्का बनाने के लिए सबसे पहले हम ओवन को प्रीहीट करेंगे। तो प्रीहीट करते टाइम आप हमेशा ध्यान रखें कि जो अंदर ग्लास प्लेट रहती है उसे आप रिमूव कर दें। प्रीहीट करते टाइम बिल्कुल भी ग्लास प्लेट का यूज़ नहीं रहता है। तो बेटर ऑप्शन यही है कि आप ये जो ग्लास प्लेट है इसे रिमूव कर दें। बाकी चॉइस आपकी है, अगर आप चाहें तो रिमूव करें, नहीं तो आप ऐसे भी इसे प्रीहीट कर सकती हैं। तो हम 180 डिग्री सेल्सियस पे 5 मिनट के लिए माइक्रोवेव को सेट कर देते हैं। चिकन टिक्की को बेक करने के लिए यहाँ पर हम एक रिंग का यूज़ करेंगे और रिंग के नीचे यहाँ पर मैंने एक बेकिंग ट्रे ली है ताकि जो चिकन का एक्स्ट्रा पानी निकले वो ये बेकिंग ट्रे पे आ जाए और ये इजीली रिमूव हो जाए। यहाँ पर हम चिकन को 2 बैचेस में बनाएंगे। तो एक बैच जो हमारी चिकन की उसे हम ये रिंग पे रख देते हैं। पाँच मिनट हो चुके हैं, हमारा माइक्रोवेव अच्छे से प्रीहीट हो चुका है। तो अब हम इसके अंदर सबसे पहले ग्लास प्लेट लगा देते हैं। हमने यहाँ पर पावर सेविंग मोड पे इसे डाल दिया है माइक्रोवेव को। बहुत ही ध्यान से एक माइक्रोवेव ग्लव की हेल्प से हम ये जो हमारी ग्लास प्लेट है इसे अच्छे से सेट कर देंगे माइक्रोवेव में। और जो हमने चिकन को प्रिपेयर करके रखा है वो हम ये माइक्रोवेव में रख देते हैं। माइक्रोवेव को हम क्लोज कर देते हैं और 180 डिग्री सेल्सियस पे कन्वेक्शन मोड पे हम इसे 10 मिनट के लिए सेट कर देते हैं। 10 मिनट बाद हम ये चिकन को चेक करेंगे। 10 मिनट हो चुके हैं और हमारे माइक्रोवेव की कुकिंग प्रोसेस बंद हो चुकी है। तो अब हम ये हमारे चिकन को चेक कर लेते हैं। अगर आपके पास माइक्रोवेव ग्लव अवेलेबल नहीं है तो आप कोई भी अच्छे से मोटे कपड़े से अपने हाथ को कवर करें, उसके बाद ही ये माइक्रोवेव में अपना हाथ डालें
क्योंकि बहुत ज़्यादा गर्म रहता है। और आप देख सकती हैं कितना बढ़िया ये हमारा चिकन दिख रहा है, बहुत ही अच्छे से ये कुक हो चुका है। और अब हम इसका साइड चेंज कर देते हैं। एक साइड से ये हमारा बहुत अच्छे से टेंडर हो चुका है। चिकन के दूसरे साइड पे हम थोड़ी सी जो मैरिनेशन बची है बाउल में वो लगा देते हैं। और फिर से मैंने माइक्रोवेव में रख दिया है चिकन को। 10 मिनट तक हम ये चिकन को 180 डिग्री सेल्सियस में फिर से कुक कर लेते हैं। 10 मिनट हो चुके हैं और हमारे माइक्रोवेव की कुकिंग प्रोसेस बंद हो चुकी है। तो अभी हमारे चिकन को आप फिर से चेक कर लेते हैं। आप देख सकती हैं हमारा चिकन का टेक्सचर कितना परफेक्ट है, अच्छे से टेंडर भी हो चुका है और बहुत ही बढ़िया एकदम क्रिस्प है ये चिकन, जिससे बिल्कुल मार्केट से आता है। हमें इतना ही इसे कुक करना था और बहुत ही बढ़िया सी खुशबू आ रही है। तो ये जो अब हमारा कुक किया हुआ चिकन है इसे हम एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। और सेम इसी प्रोसेस से हम दूसरा बैच भी चिकन का तैयार कर लेते हैं। चिकन के दूसरे बैच को भी हमने बहुत अच्छे से कुक कर लिया है और आप देख सकती हैं कितना बड़े दिख रहा है। यहाँ पर मैंने फिर से माइक्रोवेव को पावर सेविंग मोड पे डाल दिया है। और ये जो हमारा चिकन टिक्का बना है इस पर जो हमने पहले प्रिपेयर किया था चिकन टिक्का वो भी रख देते हैं। यहाँ पर मैं थोड़ा सा क्रिस्प करना पसंद करती हूँ चिकन को, इसलिए मैं ये स्टेप कर रही हूँ। अगर आप थोड़ा सा सॉफ्ट चिकन पसंद करती हैं तो आप यहाँ पर इसे ऐसे ही सर्व कर सकती हैं। पूरे चिकन को हमने माइक्रोवेव में रख दिया है। तो यहाँ पर हम ग्रिल करेंगे चिकन को करीब 2 मिनट के लिए। तो माइक्रोवेव को मैंने स्टार्ट कर दिया है। 2 मिनट बाद हम इसे चेक करेंगे। चिकन को हमने 2 मिनट तक अच्छे से ग्रिल कर लिया है। तो अभी जो हमारा चिकन है इसे हम टर्न कर देते हैं। दूसरे साइड से हम चिकन को टर्न करके फिर से इसे 2 मिनट तक अच्छे से ग्रिल करेंगे। उसके बाद हम इसे सर्व करेंगे। और यहाँ पर ये हमारा बहुत ही टेस्टी एकदम डिलीशियस और बहुत ही बढ़िया चिकन टिक्का बनके तैयार है। आप इसका टेक्सचर देख सकती हैं कितना परफेक्ट है और कितने अच्छे से ये चिकन अंदर तक टेंडर हो चुका है। चिकन का कलर उसकी क्वालिटी पर डिपेंड करता है। अगर आपका चिकन अच्छे से टेंडर नहीं हुआ है तो आप इसे 10 मिनट तक और अच्छे से कुक कर लें, चॉइस आपकी है। लेकिन ये चिकन बहुत अच्छे से कुक हो चुका है। तो मैं इसे एक सर्विंग प्लेट पर ट्रांसफ़र कर रही हूँ और बहुत ही बढ़िया सी खुशबू आ रही है। तो ये हमारा बहुत ही इजी वे में चिकन टिक्का बनके तैयार है। आप देख सकती हैं इसका लुक कितना बढ़िया है और इसका टेस्ट और ज़्यादा बढ़िया है। तो आप इस रेसिपी को अपने घर पे ज़रूर ट्राई कीजिए और कमेंट बॉक्स में मुझे बताइए कि आपको मेरी एकदम इजी वे में चिकन टिक्का की माइक्रोवेव में रेसिपी कैसी लगी। अगर आप ये चिकन को बिना माइक्रोवेव के बनाना चाहती हैं तो आप मेरी चिकन टिक्का बोटी की रेसिपी देख सकती हैं। उसमें मैंने बिना माइक्रोवेव के टिक्का बनाया है। तो आप उस मेथड से भी चिकन को कुक कर सकती हैं। चॉइस बिल्कुल आपकी है। तो आप इस रेसिपी को अपने घर पे ज़रूर ट्राई कीजिए और कमेंट बॉक्स में मुझे बताइए कि आपको मेरी चिकन टिक्के की एकदम इजी रेसिपी कैसी लगी। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो मेरी वीडियो के नीचे लाइक का बटन क्लिक कीजिए, अपने फ्रेंड के साथ शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग। I wear designer, check the name on the tag. White fox fur on my jacket. You know, I know that you like it like that. I wear designer, check the name on the tag. White fox fur on my jacket. You know, I know.